मिठू मिठू खाना खाया? खाना खाया ना? अच्छा। हाँ, क्या चाहिए तुमको? और खाना चाहिए? हाँ, मैं जाऊँ बाहर? ए टीटू, तू क्या देख रहा है? टीटू को गुस्सा आया लगता है। मैं टीटू से बात नहीं कर रही ना, इसलिए टीटू को गुस्सा आया। हम्म, हाँ सुन रही हूँ, तुम्हारा भी सुन रही हूँ। हाँ हाँ हाँ। अच्छा। ए रानी, हाँ, सो रहे नहीं हो तुम लोग? तुमको नींद नहीं आ रही है अभी दोपहर में? हम्म, बाय बाय बाय। बर्ड्स लोग क्या कर रहे हैं? क्या चल रहा है इनका भाई? हमारा स्पेशल वन किधर है? स्पेशल वन, ओह निकल के देख रहा है। स्पेशल वन का एक स्टोरी है, तो नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। बाय, सो जाओ अभी, थोड़ी देर में मिलते हैं। हाँ हाँ, बाय रानी।